सियावर रामचंद्र की जय। कि प्रिया हासिर से परिहरहि मांग विचार विवेक। जहि देखो अब नयन भरे भरत राज्य अभिषेक। हे प्रिय, हंसी और क्रोध छोड़ दे और विवेक उचित अनुचित विचार कर वर मांग, जिससे अब मैं नेत्र भरकर भरत का राज्याभिषेक देख सकूं। जिये मीन बरो बारी बिहाना, जेह मीन बरु बारी बिहीना। मन बिनु फनक जिए दुख दीना। कहाऊँ स्वभाव न छलो मन माही, जीवन मोर राम बिनु नाही। मछली चाहे बिना पानी के जीती रहे और सांप भी चाहे बिना मणि के दीन दुखी होकर जीता रहे, परंतु मैं स्वभाव से ही कहता हूँ, मन में जरा भी छल रखकर नहीं कि मेरा जीवन राम के बिना नहीं है। समझ देख जिय प्रिया प्रवीणा, जीवन राम दरस आधीना। सुन मृदु बचन कुमते अति जरई, मनहु अनल आहुति घृत परहि। हे चतुरप्रिय, जी में समझ देख मेरा जीवन श्री राम के दर्शन के अधीन है। राजा के कोमल वचन सुनकर दुर्बुद्धि कैकई अत्यंत जल रही है, मानो अग्नि में घी की आहुतियां पड़ रही हैं। कि कहीं करहूँ के न कोटियो पाया, यहाँ न लागहि राव रिमाया। देहु कि लेहु अजसु कर नाही, मोहि न बहुत प्रपंच सुहाई। कैकई कहती है, आप करोड़ों उपाय करो ना करो, यहाँ आपकी माया चालबाजी नहीं चलेगी। या तो मैंने जो मांगा है सो दीजिए, नहीं तो ना ही करके अपयस लीजिए। मुझे बहुत प्रपंच व खेड़े नहीं सुनाते। कि राम साधु तुम साधु सयाने, राम माति भली सब पहचाने। जस कौशल्या मोर भल ताका, तस फल उन्हि देहु करि साका। राम साधु हैं, आप सयाने साधु हैं और राम की माता भी भली है। मैंने सबको पहचान लिया है। कौशल्या ने मेरा जैसा भला चाहा है, मैं भी साका करके याद रखने योग्य उन्हें वैसा ही फल दूंगी। होते प्रात मुनि भेष धरे, जो न राम बन जाय। मोरे मरन राउर जसो नृप समझहि मन माहि। सवेरा होते ही मुनि का भेष धारण कर यदि राम वन को नहीं जाते तो हे राजन, मन में निश्चय समझ लीजिए कि मेरा मरना होगा और आपका अपयस। अस कहे कोटल भई उठी ठाणी, मानहु रोष तरंग निबाड़ी। पाप पहाड़ प्रगट भई सोई, भरी क्रोध जल जाए न जोई। ऐसा कहकर कोटल कैकई उठ खड़ी हुई, मानो क्रोध की नदी उमड़ी हो। वह नदी पाप रूपी पहाड़ से प्रकट हुई है और क्रोध रूपी जल से भरी है। ऐसी भयानक है कि देखी नहीं जाती। कि दोवर कूल कठिन हट धारा, भवर कुबेरे वचन प्रचारा। ढाहत भूप रूप तरुमूला, चली विपत्ति वारधि अनुकूला। दोनों वरदान उस नदी के दो किनारे हैं। कैकई का कठिन हट ही उसकी तीव्र धारा है और कुबरी मंथरा के वचनों की प्रेरणा ही भंवर है। वह क्रोध रूपी नदी धारा राजा दशरथ रूपी वृक्ष को जड़ मूल से ढहाती हुई विपत्ति रूपी समुद्र की ओर सीधी चली है। कि लखी नरेश बात फुरि सांचे, तियम समीचो शीस पर नाची। गहि पद विनय कीन बैठारी, जनि दिन कर कोले घोषी कुठारी। राजा ने समझ लिया कि बात सचमुच वास्तव में सच्ची है। स्त्री के बहाने मेरी मृत्यु हुई, सिर पर नाच रही है। तदंतर राजा ने कैकई के चरण पकड़कर उसे बैठाकर विनती की कि तू सूर्य कुल रूपी वृक्ष के लिए कुल्हाड़ी मत बन। के मांगो माथे अब ही देऊं तो ही, राम बिरह जनि मारसी मोही। राखो राम कहूँ जेह तेह भांति, नाही तजाहे जन्म भरी छाती। जय तू मेरा मस्तक मांग ले, मैं तुझे अभी दे दूं,
पर राम के विरह में मुझे मत मार, जिससे किसी प्रकार से हो तू राम को रख ले, नहीं तो जन्म भर मेरी छाती जलेगी। देख व्याधि असाधु नृप परम धरन धुनि मात, कहत परम आरत बचन राम राम रघुनाथ। राजा ने देखा कि रोग असाध्य है, तब वे अत्यंत आर्तवाणी से हा राम हा रघुनाथ कहते हुए सिर पीट कर जमीन पर गिर पड़ी। व्याकुल राव से थे सब गाता, करनि कल्प तरु मनहु न पाता, कंठ शोक मुख आव न बानी, जनु पाठीन दीन बिनु पानी। राजा व्याकुल हो गई, उनका सारा शरीर शिथिल पड़ गया, मानो हथनी के कल्प वृक्ष को उखाड़ फेंका हो। कंठ सूख गया, मुख से बात नहीं निकलती, मानो पानी के बिना पहीना नामक मछली तड़प रही हो। पुनि कहे कठु कठोर के कई, मनहु हाय महु माहुर देई, जो अंतहु अस करतहु रहे हूँ, मांगो मांगो तुम कहीं बल करे हूँ। कई फिर कड़वे और कठोर वचन बोली, मानो घाव में जहर भर रही हो। कहती है जो अंत में ऐसा ही करना था तो आपने मांग मांग किस बल पर कहा था। दुई के होई एक समय भुआला, हंसावो ठटाय फुलावो गला गाला, वो दानी कहावो अरु कृप नाई, होए कि खेम कुशल रोताई। हे राजा, ठहाका मारकर हंसना और गाल फुलाकर क्या ये दोनों एक साथ हो सकते हैं? दानी भी कहना और कंजूसी भी करना क्या राजपूतों में क्षेम कुशल भी रह सकती है? लड़ाई में बहादुरी भी दिखावे और कहीं चोट न लगे। कि छाड़ा हूँ बचनों के धीर जो धर हूँ, जनी अबला जिमी करुणा करहूँ, तनुतीय तनय धाम धनु धरनी, सत्य संधु कहूँ तृण समवरणी। या तो वचन प्रतिज्ञा ही छोड़ दीजिए या धैर्य धारण कीजिए, यूं असहाय स्त्री की भांति रोइए पीटिए नहीं। सत्यव्रत के लिए तो शरीर स्त्री पुत्र घर धन और पृथ्वी सब तिनके के बराबर कहे गई। मरम बचन सुनि राव कहे, कहूँ कछु दोष न तोर, लागऊँ तहु पिशाच जिमी, गाल कहावत मोर। कैकई के मर्म भेदी वचन सुनकर राजा ने कहा कि तुम जो चाहे कहे, तेरा कुछ भी दोष नहीं। मेरा काल तुझे मानो पिशाच होकर लग गया है, वही तुझसे यह सब कहला रहा है। बोल श्यावर रामचंद्र की जय।